अस्सलाम वालेकुम भाईजान, क्या हाल है भाईजान, खैरियत है? कितने मांग रहे हो इस मुर्गी को? 2500 रुपये। फाइनल कितने हो जाएंगे? फाइनल 2000 रुपये हो जाएंगे। कितनी उम्र है इसकी? तकरीबन 8 महीने इसकी उम्र है। 2500 मांग रहे हो, फाइनल 2000 रुपये में दोगे। कॉन्टैक्ट नंबर बता दो, दोबारा बता दो। भाई का कॉन्टैक्ट नंबर है, जिस भाई को रब्ता करना है इनसे रब्ता कर ले। माशाल्लाह बेहतरीन और अच्छी नस्ल की मुर्गी है। बहुत शुक्रिया भाई।